الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب يا إلهي جب تک میرے جسم میں جان رہے میری یہ تمنا ہے میرے لبوں پہ تیرا قرآن رہے اور کوئی دنیا میں ایسا کام کر جائے میرے مالک اگر توفیق مل جائے
تو خدمت اسلام کر جائیں, اور تو رحیم ہے تو کریم ہے, تیری ذات سب سے عظیم ہے, تو کرم اپنا عطا مولا, تیری رحمت پہ ہم کو یقین ہے, اور بندہ تو گناہگار ہے, بندہ تو گناہگار ہے, رحمان ہے مولا, بندے پہ کرم کرنا تیری شان ہے مولا. ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ احکم الحاکمین دی ذات واسطے, جو خالق و مالک, رازق مشکل کشا, حاجت روا ہے. درود و سلام آقا کائنات سید الاولین والآخرین, امام اعظم, امام کائنات, امام المرسلین, امام المجاہدین, میرے اور تہاڈے محبوب پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات مبارکہ واسطے. سامعین محترم, اللہ احکم الحاکمین دا بہت بڑا احسان ہے کہ جس مالک کائنات نے مینوں اور تہانوں اپنے گھر اندر آنے دی توفیق عطا فرمائی. دعا کرو کہ الہ العالمین ساڈا اس مقام تے جمع ہونا, اللہ دے گھر اندر مل بیٹھنا اپنی بارگاہ دے اندر قبول و منظور فرمائے. قرآن پاک دی جو آیت مبارکہ میں اس وقت تسا احباب دے گوش گزار کیتی ہے, ایدے اندر اللہ احکم الحاکمین نے اپنے بندیاں نوں ایک پیغام دیتا ہے, اور اس پیغام دین تو بعد, ایک حکم دین تو بعد, اللہ تعالیٰ نے اُدھے نتیجے دا بھی اعلان فرما دیتا ہے. حضرات, قبل اس دے کہ میں اپنی گفتگو دا آغاز کراں, کچھ باتاں تمہیدی طور پہ تسا احباب دے گوش گزار کرنا چاہنا. میری اور تہاڈی دن رات محنت اور کوشش اس کام واسطے کہ ساڈے کول رزق دے انبار لگ جان, وافر مقدار اندر رزق ہو جائے, صرف یہی ذہن لے کے, یہی مشن لے کے اسی اپنی دکاناں اندر, دفتراں اندر, فیکٹریاں اندر ملازمتاں کرنے ہاں, تجارت کرنے ہاں, بالکل سانوں اے تجارت اور محنت کوشش کرنی بھی چاہیے, کیونکہ اے دنیا دا نظام ہے. حضرات تہذیب وقار, اج میں پانچ باتاں ایسیاں تسا احباب دے گوش گزار کرنیاں نے, ایسے پانچ عمل, ایسیاں پانچ خوبیاں کہ اگر وہ انسان دے اندر آ جان, انسان اندر موجود ہو جان, تے اللہ احکم الحاکمین اس بندے نوں اتھوں اتھوں رزق دیندے نے, تو بندے دے وہم و گمان اندر بھی نہیں ہوتا.
और रिजक के अंदर अल्लाह बरकत डाल देते हैं। ये अक्सर बात सुनन अंदर आती है, बल्कि प्रैक्टिकल अंदरों भी गुजरी है कि बाद अकात एक घर अंदर कोई चार पांच जी कमान वाले होते हैं, लेकिन बरकत फिर भी नहीं होती। ते बाज घर ऐसे होंगे ने कि जिन्हों में सिर्फ एक बंदा कमान वाला होंगे, खान वाले सारे होंगे ने, अल्लाह फिर वो अंदर बरकत डाल देते। वजह क्या है? वजह इंशाअल्लाह मैं अज तुस अहबाब के सामने रखनी है। और जो पांच बातें मैं तुसां दे सामने रखनिया ने, अल्लाह को दुआ करो अल्लाह मेरे समेत सब सारिया नूं उन्हां बातां ते अमल दी तौफीक अता फरमाए। हजरात मोहतरम, अल्लाह को हर वेले ये दुआ करिया करो कि अल्लाह सानू हराम दे लुकमे नूं महफूज फरमाए, क्योंकि जेड़ा बंदा हराम खांदा है, हराम कमांदा है, ऐसे बंदे दी ना कोई दुआ काबले कबूल है, ना उदी नमाज कबूल है। ते एक मोमन दे कोल हथियारी दुआ वाला है, ते जदू उदी दुआ ने कबूल ही नहीं होना, उदी दुआ ने चलना ही नहीं, ते मैनू दसो ऐसी दुआ दा फिर की फायदा। इदी मिसाल इंजी समझ लो कि जिवें बंदे को हथियार होए, दुश्मन सामने आ जाए, हथियार काढ़ के चलान लगे, तो हथियार चले ही ना, ऐसे हथियार का कोई फायदा पैदा नहीं। हजरात, सबसे पहले हराम तो सानू तौबा करनी पवेगी, अपने मामलात अंदर, अपने कारोबार अंदर, अपनी तिजारत अंदर, अपनिया दुकान अंदर सानू वेखना पवेगा, बड़ी डाढ़ी तरह सोचना पवेगा कि किते कोई हराम दी अमेजस ते नहीं है अंदर। अगर कोई बंदा हराम कमा के हराम खा के बैतुल्ला अंदर भी चला जाए ना, तो जाके कवे लबई अल्लाहुम्मा लबई, अल्लाह मैं हाजिर, अल्लाह मैं हाजिर, तो आसमाना दा रब भी कहता है तेरा खाना हराम, तेरा पीना हराम, तेरा पहनना हराम, और जेड़े पैसे ला के आए वो हराम दे, दस में तेरी हाजिरी कबूल किवें कर। इस वास्ते हर वेले अपने सोने अल्लाह को दुआ करया करो, अल्लाह हराम दे लुकमे तो महफूज कर। तो आइए जरा गौर कीजिए, मैं बिल्कुल इख्तसार दे नाल ओ पांच बातां तो अहबाब के सामने रखन लगियां, जड़ियां खूबियां मेरे तेरे अंदर मौजूद होनियां चाहीदियां ने, और जदों वो आ जाणगियां अल्लाह रिज़क दे अंबार लगा दे। मेरे और किसान दे पीरो मुर्शद जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पैगंबर दे सीने पाक दे नाज़िल होने वाला 28वां पारा सूरत तलाक। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमांदे ने, वमन यत्तकिल्लाहा يجعل له مخرجا। कायनात लोगो अल्लाह को डर जाओ, अल्लाह को डर जाओ, सब तो पहली खूबी जड़ी इंसान अंदर मौजूद होनी चाहिए, जड़ा पहला काम है वो अल्लाह को डरना है। अल्लाह अकबर, अल्लाह हजरात तेजी वकार, असी आया नमाज जुमा अदा कर, खुतबा सुन आया, साढ़े दिल अंदर अल्लाह का डर है, असी ता आया। हजरात तेजी वकार, अगर इंज कह लीए फिर भी गल गलत नहीं होगी,
इधर मुअज्जिन कहता है अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, अल्लाह दिया बड़ियाँ, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, अल्लाह दिया बड़ियाँ, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, और इलाना काई जद अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर की आवाज मेरे तेरे कन्ना अंदर पै गई, फिर मैं तू अपनी दुकान का शटल बंद ना किया। यारो समझ लो असी अल्लाह तो नहीं डरे, अल्लाह अकबर अल्लाह अगर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर की आवाज मेरे तेरे कन्ना अंदर पै गई, मैं तू अपने घर विचों निकल के नमाज वास्ते ना आए, समझ लो मैं तू अल्लाह को नहीं डरे। अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह को डर दा मतलब बेबे चो अल्लाह दी आवाज कन्न अंदर पई ना ते अल्लाह वास्ते निकल आओ, नमाज वास्ते निकल आओ। अल्लाह अकबर अल्लाह हजरात तेजी वकार जिस मुआशरे दे अंदरों मैं तू गुजरते पया, कदम कदम दे कंडे ने, कदम कदम दे फितने ने, कदम कदम दे गुनाह ने। हजरात तेजी वकार किते पीमा पुलिसी वाला गया, किते जनाब सूद वाला काम आ गया, किते जनाब रिश्वत वाला गुनाह आ गया। हजरात ते मुकरम पैसे तेरे अगे पैने हैं, रिश्वत दे पैसे तेरे अगे पैने हैं, सूद दे पैसे तेरे अगे पैने हैं, हराम दे तू कहना ना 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 मैं ये हराम नहीं चुकांगा, क्योंकि मैं रब को डरना वा, मैं रिश्वत नहीं खावांगा, क्यों मैं रब को डरना वा, मैं सूद नहीं खावांगा, क्योंकि मैं रब को डरना वा। फरमाया मेरे बंदे तू मेरे को डर गया है, वह मैयत किला तू मेरे को डर गया है, वह मैयत किला या जाल्ला हो मखरजा। ओ मेरे बंदे तू मेरे को डर गया है, हुन मेरा हक की बनता है, मेरा हक की बनता है। अल्लाह अकबर अल्लाह वह मैयत किला या जाल्ला हो मखरजा, वह यरसुक मिन हैसु ला यहतसिब। ओ मेरे बंदे तू मेरे को डर गए, हुन मेरा हक के बनता है, मैं तेनु रिज़क वाफल मिकदार अंदर अता कर देवां। अल्लाह अकबर अल्लाह डर के ते वेखो कायनात दे रब कोलों। हजरात ते मोहतरम अज असी मोटरसाइकिल लैके गड्डी लैके बार रोड उत्ते निकलीए, वेखिए कि वालन वाल नजर आ रहे ने, असी हेलमेट सिर ते पा लैने आ, गड्डी दा बेल्ट बन लैने आ, सीट बेल्ट नूं इस्तेमाल करने आ, क्यों असी उहदे कोलों डरदे पए आ। एक मामूली अफसर कोलों डरना है, लेकिन रब कोलों क्यों नहीं डरदा। एक मामूली जज कोलों डरना है, ओ यारा उस बादशाह कोलों क्यों नहीं डरदा। एक आम बंदे कोलों डरना है, उस रब कोलों क्यों नहीं डरदा। अल्लाह अकबर अल्लाह डर जा रब कोलों, डर जा रब कोलों। अल्लाह कोलों डर के झूठ छड दे, अल्लाह को डर के गालियां बकनियां छड़ दे, अल्लाह को डर के फिल्मां वेखनियां छड़ दे, अल्लाह को डर के गाने सुनने छड़ दे, अल्लाह को डर के हसाराम खाना छड़ दे, अल्लाह को डर के सूद खाना छड़ दे। हजरात ते जीवकार मैं किड़ी किड़ी गल करा, इंज कह ले सुबह उठन तो लैके शाम सौण तक कोई भी कम इंज दा ना कर जिदे नाल मेरा मालिक नाराज हो जाए, जिदे नाल मेरा अल्लाह नाराज हो जाए। और शाम सौण तो लैके
सुबह उठन तक कोई भी गुनाह जिदा ना कर जिद नल मालिक नाराज हो जाए। अल्लाह अकबर अल्लाह हजरत तेजी वकार कोशिशां तू कर ले रब कोल बदरंदियां कोशिशां तू कर ले अपने रब को मनांदियां बकिया इंसान है इंसान खतावां दा पुतला है इंसान गुनावां दा पुतला है। अल्लाह फरमांदे ने ओ मेरे बंदे कबीरा गुनाह तू ना कर कबीरा गुनाहों ते नेड़े तू ना जा मेरे बंदे छोटे छोटे गुनाह मैं तेरे नमाज़ा पढ़ना नहीं मुआफ़ फरमा देवांगा। ओ मेरे बंदे छोटे छोटे गुनाह ते मैं अपनी रहमत नाल मुआफ़ फरमा छड़ांगा। डर जाओ रब कोल डर जाओ अल्लाह रिज़क ते अंबार लगा देवेगा। आ जाओ अज तैया कर लो अल्लाह मैं हर मामले दे अंदर तेरे कोल डरांगा। लेकिन यार कई बंदे इंज दे ने पता नहीं किड़े जिगरे नाल गल कर दिंदे ने आंदे ने ऐ जहान मिठा ते अगला कह डिठा ऐ जहान ते मौजा कर लो अगे जावांगे ते अगे दी वेखी जाएगी। ना सुनिया इंज ना आखिया कर कब्र दियां सख्तियां बड़ियां सख्तियां ने कब्र दी वादी बड़ी औखी वादी है। हजरात ते मोहतरम आखरत दियां सख्तियां बड़ियां सख्तियां ने जिदा कुछ लेना है जिदा कुछ देना है दुनिया दे उत्ते मुका के चला जा किसे नु तकलीफ ना देवी। ओ यार मेरा तेरा महबूब पैगंबर अपने आप नु महबूब पैगंबर ने लोगों दे सामने इंज खड़ा कर दिता है फरमाया ओ दुनिया कायनात दे लोगो मेरे कोल बदला जिने लेना है ले लवे। अज दुनिया दे उत्ते मुहम्मद रसूलुल्लाह बदला देन वास्ते तैयार है कल कयामत दा दिन होएगा मेरे कोल बदला नहीं दिता जाएगा। यार मेरा तेरा नबी दुनिया उत्ते सुरखरू हो के जांदा पिए तू मैं क्यों नहीं अपने रब कोल डर दे। अल्लाहु अकबर अल्लाह व मैयतकिल्लाहा व मैयतकिल्लाहा ऐसे तू याद करके ले जाओ व मैयतकिल्लाहा अल्लाह कोल डर जाओ अल्लाह कोल डर जाओ अल्लाह कोल डर जाओ अल्लाह तेरे कोल डरांगे सानू मिलेगा की। फरमाया वायर सुख हो वायर सुख हो फिर मैं रिजक दे अंबार लगा देवांगा ओथों ओथों रिजक देवांगा जितों तुहाडे वहमो गुमान अंदर भी नहीं। हजरात ते जीवकार पता चलिया जेड़ा अल्लाह रब्बुल इज्जत कोल डर जाए अल्लाह रिज़क दे अंबार लगा दिंदे ने। ए होगी पहली बात। दूसरी बात ते गौर करना अल्लाहु अकबर अल्लाह मेरे पैगंबर ने फरमाया फिर दूसरा काम तुसी करना है अल्लाह दे उत्ते भरोसा कर लेना है अल्लाह ते भरोसा करना है। अज मेरा तेरा भरोसा उठ गया कायनात रब कोलों ताई मैं तू हराम हलाल दी तमीज भुल गए। अज मेरा तेरा भरोसा खत्म हो गया अर्शा वाले रब दे उत्तों ताई जनाब साढ़े रिज़क अंदर बेबरकतियां हो गईयां। अल्लाहु अकबर मेरे पैगंबर ने फरमाया तुसी अपने रब दी जात उत्ते भरोसा इंज करो इंज करो इंज करो जिवें परिंदे अपने रब दी जात उत्ते भरोसा करदे ने। हजरात ते जीवकार मैं घरों निकलना वा सुबह मैनूं पता मैं अपने ऑफिस अंदर जांदा पिया तू अपने घरों निकलना है तेनू पता है तू अपनी फैक्ट्री अंदर जाता पे है किसी नू पता है अपनी दुकान उत्ते जाता पे है उत्थे जाके नू रिजक मिल जाएगा उत्थे जाके बैठेगा रिजक दे आसार नजर आते ने। लेकिन यारो मैनू दसो ना चिड़िया की कड़ी फैक्ट्री है चिड़िया का कड़ा दफ्तर है चिड़िया की कड़ी दुकान है कब्बे का कड़ा ऑफिस है कब्बे की कड़ी फैक्ट्री है चिड़िया जदों सुबह अपने घोंसले चो निकलती है खाली पेट निकलती है रब ते भरोसा करके निकलती है जदों वापस अपने घर अंदर आती है ना वापस अपने घोंसले अंदर आती है चिड़िया का पेट भरिया होंदा है
फप्पे दा पेट भरिया हुंदा है हजरात ते सीवकार पता चलिया वो अपने रब ते भरोसा करके परिंदे निकलते ने अल्लाह नु रजा के उना दे घरां दे अंदर वापस लेके आंदा है मेरा तेरा भरोसा उठ जा तू अगर मैं तू भरोसा कर लिए अपने रब दी जात उते अल्लाह निरा रिज़क नहीं देवेगा बल्कि रजा के रिज़क देवेगा अल्लाह रजा के मैनू तेनू रिज़क दे छड़ेगा अल्लाह ओ अकबर अल्लाह अपने रब दी जात उते भरोसा कर लवो ए वेखो ना एक ही मार्केट कपड़े दी ते कई दुकाना एक ही मार्केट ज्वेलरी दी ते कई दुकाना एक ही मार्केट घड़ियां दी कई दुकाना एक ही मार्केट स्वीट दी कई दुकाना सारे कमेटियां भी पाइया सारे घर के बिल भी उतारते ने सारे अपने घर के अंदर जनाब बीवी बच्चिया के अखराजात बर्दाश्त करते ने इन्हों सारे रिजक कौन दे रहा है आसमाना का रब रुपया देंद अगर भरोसा हो जाए अगर अल्लाह की जात उत्ते पूरा यकीन हो जाए अल्लाह की कसम है बंदा कभी भी डोलेगा नहीं डोलेगा अगर रब की जात उत्ते भरोसा सी कर लीए अल्लाह सानू रजा के रिजक देवेगा बस कमी साडे अंदर है बस जनाब कुताही साडे अंदर है कि सब तो पहले असी अल्लाह को डरदे कोई नहीं दूसरे नंबर से साडा भरोसा रब मोहताज ना होइए फिर आसमान वाले रब तो डरना शुरू कर देवो हजरात ते मुहतरम मुलाजम अपने मालिक दुकान तो डरदे हजरात ते जीवकार किते एदी जनाब दुकान दे अंदर कोई कमी ना हो जाए किते काकी अंदर कोई कमी ना हो जाए किते मैनू जनाब दुकान तो छुट्टी ना करवा देवे ओए तेरे रिजक दा मालिक दुकानदार नहीं है तेरे रिजक दा मालिक फैक्ट्री वाला नहीं है तेरे रिजक दा मालिक ऑफिस वाला नहीं है तेरे रिजक दा मालिक आसमाना दा रब है रब तो डर के ड्यूटी सरंजाम दे पूरे जनाब ईमानदारी नाल जे तू ईमानदारी नाल ड्यूटी सरंजाम देवोगे रब भी खुश होएगा रब दा बंदा भी खुश होएगा बस डर निकल गया है ना जो कोई जनाब साडा जिदे कोल असी मुलाजम आ वो सामने आया तो बहुत अच्छा काम किया जदों चला गया ते रब दा डर हुंदा ते फिर भी चंगा करते क्यों पैसे लैंदे पए आ मजदूरी करते पए आ ते ओदे कोलों पैसे लै रहे आ ते उजरत लैंदे पए आ कुर्बान जावां मैं नबी दे सहाबा दा किथे मैनूं याद आए सैयदना हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अल्लाहु अकबर अल्लाह सैयदना हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला को दोपहर दा वक़्त है हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर ने वेख्या एक बकरियां दा चरवाया बकरियां चरांदा पिया है हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर ने खाना खान लगे ने अपने गुलाम नु भेजिया जाओ बकरियां दे चरवाए नु भी बुला लिया ओ भी आके सब नाल बैठ के खाना खा लवे हजरात दे जीवकार इत्थे भी मैं गल करा ना भरोसे दी ते भरोसे दी बात आ रही है असी जनाब कोई दरवाजा खटके असी खाना खा रही होइए जल्दी जल्दी खाना उठा देने आ किते जनाब ये साडे खाने अंदर शामिल ना हो जाए साडे कोल दो ही रोटियां दाने नू किन्ने बोया फिर दाना परवान चढ़िया फिर जनाब किसान ने कटिया फिर मंडी अंदर आया मेरा रब इतना प्रीक भी ने उस एक दाने उते उस दाने नु चक्की अंदर जाएगा ओ तो जनाब कई जरात अंदर ओ दाना हल हो जाएगा आटे दे कई जरात बन जानगे ओ जेड़ा एक जरा है किदे पेट अंदर जाएगा
जाएगा मेरे रब नु ते इलम है। अल्लाहु अकबर अल्लाह हजरत ते जीवकार जदों असीं अपने रब दी जात उत्ते भरोसा कर लिया अल्लाह मैनू तेनू रिजक बड़ा देवेगा। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर फरमांदे ने जा उस बंदे नु भी बुला लै। बंदा आ बंदे दे कोल गया ते जनाब गुलाम जाके कहन लग्या ऐ बकरियां दे चरवाए आओ अब्दुल्ला बिन उमर बैठे ने खाना खान लगे ने ते तेनू बुला रहे ने ते बकरियां दा चरवाया की कहन लग्या आंदा मैं आ जरूर जांदा लेकिन मैनू रोसा है इस वास्ते मैं आ नहीं सकदा। अल्लाहु अकबर अल्लाह गुलाम कहन लग्या अल्लाह दे बंदे इंज कर ना अब्दुल्ला बिन उमर दे आ कोल चल ते जाके आप दस दे। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर दे कोले बकरियां दा चरवाया आया आख्या रोटी खा ले बकरियां दा चरवाया कहन लग्या ना ना मैनू रोसा है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर बड़े मुतासर होए ऐनी गर्मी दी शिद्दत रमजान दा महीना भी कोई नहीं बकरियां चरांदा पिया है सब तो मुश्किल तरीन काम करदा पिया है फिर भी कहंदा है मैनू रोजा है मैं रोजा रखिया है ये अल्लाह को कितना डरन वाला है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर फरमांदे ने चलो अज दा इम्तिहान ही लै लईए इम्तिहान लैन लगे ते की कहंदे ने आंदे ने अल्लाह दे बंदे जिहड़ा बकरियां दा इन्ना वड्डा तेरे कोल रेवड़ इन्हां विचों इक बकरी मैनू दे दे ओनू सिबा करने आ मेरे कोल बकरी दे पैसे ले लै ओ पैसे अपनी जेब अंदर पा लै बकरी सानू दे दे ओनू सिबा करने आ ओनू पकाने आ फिर शाम दी इफ्तारी अंदर तू बकरी दा गोश्त तू भी खा लवी असीं भी बकरी दा गोश्त खावांगे। अल्लाहु अकबर अल्लाह ते बकरियां दा चरवाया की कहन लग्या आंदा ना अब्दुल्ला बिन उमर ना मैं नहीं कम कर सकदा मेरे बकरियां दे मालिक वालों मैनू इजाजत कोई नहीं। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर फरमांदे ने वो बकरियां दा मालिक केड़ा देख देखदा पे है। अल्लाहु अकबर अल्लाह ओनू किने जा के दसना है बकरियां दा चरवाया बोलिया आंदा अब्दुल्ला बिन उमर मैं मन्निया बकरियां दा चरवाया नहीं वेख रहा लेकिन मेरा मालिक ते वेख रहा है बकरियां दा मालिक नहीं तकदा पिया मेरा मालिक ते तकदा पिया है। अल्लाहु अकबर अल्लाह ऐ जे अल्लाह दा डर हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु बकरियां दे मालिक कोल गए जाके कहन लगे बकरियां भी मैनू दे दे ऐ बकरियां दा जो चरवाए ये भी मैनू फरोख्त कर दे बकरियां दा चरवाया भी ले लिया। हजरत ते जीवकार मालिक कोल बकरियां भी खरीद लईयां और बकरियां इस चरवाए दे अगे लगा दित्तियां फरमाया जा अज तो बाद तू भी आजाद है आ सारियां बकरियां भी तेरियां ने ओ दसो रब ने रिजक दित्ता या ना दित्ता रब कोल डरिया अल्लाह दा बंदा अल्लाह ने उथों रिजक दित्ता जिथों ओहदे वहमो गुमान अंदर भी नहीं सी अल्लाह ने उथों रिजक दित्ता है। एक बकरियां दा चरवाया दूजे दिन बकरियां दा मालिक बनिया आखिर वजह की सी अल्लाह दा डर सी। अगर वह बकरी एक दे देंदा पैसे जेब अंदर पा लैंदा ते बकरियां दे विचों खयानत हो जांदी या ना हुंदी अल्लाह ने उन्हें मर्तबा और नेमत अता कर दे कदी भी नहीं जिहड़ा रब कोलों नहीं डरदा अल्लाह अहकमुल हाकिमीन उहदे रिज़क चों बरकत उठा लैंदे ने ते जिहड़ा रब कोलों डर जाए अल्लाह उहनूं रिज़क उत्थों दिंदे ने उहदे वहमो गुमान अंदर भी ना होवे। अल्लाहु अकबर अल्लाह पहली बात अल्लाह दे कोलों डरना ते दूसरी बात भरोसा करना भरोसा भी रब दी जात उत्ते करो। अल्लाहु अकबर अल्लाह इना किया जे मैं तवीत लिया के गले अंदर पा लवां तां मेरे रिजक अंदर बरकत हो जाएगी फलां बाबे दी तस्वीर लिया के अपनी दुकान अंदर टंग लवां तां रिजक अंदर बरकत हो जाएगी। ओ यारो उस वेले दिल जलदा है उस वेले बड़ी हैरत हुंदी उहनां बंदियां ते जदों दुकानां दे अंदर वेखिया जांदा है जनाब बड़ियां बड़ियां तस्वीरां लगियां ने वड्डियां वड्डियां मुछां वालियां दियां तस्वीरां लगियां ने पुछिया जाए क्यों लगियां ने ये साडे पीर साहब ने ये साडे मुर्शद साहब ने असीं बरकत वास्ते तस्वीरां लगाईयां ने। यारो इंज ना करिया करो इंज ना करिया करो अपने रब दी जात ते भरोसा करिया करो अपने रब दी जात ते भरोसा कर लवो। अल्लाहु अकबर अल्लाह तौहीद नूं अपना लवो तौहीद नूं अपना लवो ते किवें अपनावो
मोमन तौहीद वाला मसला पता, मोमन तौहीद वाला मसला पका, इक्के कोलू मंग सर कोनू झुका, मोमन तौहीद वाला मसला पका, इक्के कोलू मंग सर कोनू झुका, कौन कहके मौला कायनात नू बनाया है, आसमान नू रब ने कौन कहके बनाया, जमीन नू अल्लाह ने कौन कहके बनाया, कौन कहके मौला कायनात नू बनाया है, थम्मा बगैर लोको आसमान नू खड़ाया है, असी छत पाईए ते किन्ने थम पाए ने, मैं कुर्बान जावां उस रब दियां कुदरतां तों, मैं कुर्बान जावां उस रब दियां अजमतां तों, कौन कह के मौला कायनात नू बनाया है, थम्मा बगैर आसमान नू खड़ाया है, पानी उत्ते दिता है जमीन नू विशा, पानी उत्ते दिता है जमीन नू पिछा, मोमन तौहीद वाला मसला पका, मोमन तौहीद वाला मसला पका, हर वेले हर किसे दे करीब है, जेड़ा हर वेले रब हर किसे दे करीब है, ओदे दर दा सवाली अमीर ते गरीब है, अल्ला ला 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 मेरा रब हर वेले करीब है, जदू रब कोलू मंगोगे अल्लाह कमला कमीन ओदो मेरी तेरी बोली सुनेगा, ते जिस बोली अंदर मर्जी रब नू पुकार लो, जिस वेले मर्जी रब नू पुकार लो, जेड़ी जगह ते मर्जी बैठ के रब नू पुकारो, जेड़ा रब हर वेले हर किसे दे करीब है, ओ दस वाली अमीर ते गरीब है, अल्लाह बाजो कोई नहीं सुनदा सदा, अल्लाह बाजो कोई नहीं सुनदा सदा, मोमन तौहीद वाला मसला पका, अल्लाह अकबर लाला हजरात दे जीवकार, रब ते भरोसा रख लो रब ते भरोसा, जदों अल्लाह ते भरोसा हो जाएगा कहना तरब रिजक दे अंबार लगा देवेगा, दो बातां बयान कर चुकिया वा, सब तो पहले रब कोल डरना, दूसरे नंबर ते अल्लाह उत्ते भरोसा रखना, ते तीसरे नंबर ते हजरात ते मुहतरम, जदों अल्लाह कोल डर डरेगा रब दी जात ते भरोसा रखेगा, फिर अल्लाह वास्ते टाइम भी कढ़ना है अल्लाह दी इबादत वास्ते, ए नहीं के बस अल्लाह को डर के भरोसा जनाब दिल ते रख के ते फिर अपनी दुकान ते बैठा रहे, नहीं, फिर नमाज दा वक्त होया अल्लाह वास्ते टाइम कढ़ ले, ते टाइम कढ़ के आके नमाज पढ़ ले, अल्लाह अकबर अल्लाह हर वेले जिक्र उस्कार करदा रहे, बजाय इसते के जनाब फाश गुफ्तगू करना, बजाय इसते आवारा बोलना दुकाना दे उपर बैठ के, जदू वक्त मिले ना जदू टाइम मिले ना इस तक पार करिया कर, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत दा कुरान बयान फरमा रहे हैं, फरमाया फकुल तस्तगफिरु रब्बकुम इन्नहु काना गफारा युरसिल समा अलैकुम मिद्रारा व युमदिदुकुम बिअमवाल व बनीन व यजअल लकुम जन्नातिन समझ के ले जाओ, अगर तेरे को रिजक नहीं है 24 घंटे रब इस्तगफार करता रहे, कसरत नाल रज रज के अस्तगफिरुल्लाह पढ़िया कर, रज रज के अपनी जबान विचो पढ़िया कर, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बी वातूबु इलैही, रज रज के पढ़िया कर अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, कदी पढ़िया कर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, हजरात दे ज़िम्मेदार जदों कसरत नाल मेरे रब दा जिक्र करोगे अल्लाह
अल्लाह रब्बुल आलमीन औलाद भी देंगे, अल्लाह नेमतां नाल पिनवासनगे, अल्लाह रहमतां नाल पिनवासनगे, अल्लाह रिज़्क़ दे अंदर बरकतां भी पा देंगे। तीन कम हो गए, पहला कम रब कोल डरना, दूसरा कम अल्लाह ते भरोसा रखना, तीसरा कम इलाहुल आलमीन दी इबादत करना, अल्लाह दा जिक्र करना, ते चौथा कम की करना है, जदों रब माल दे देवे ना फिर फिरौन नहीं बनना, जदों अल्लाह पैसे दे देवे फिर बखील नहीं बनना, जदों अल्लाह पैसे दे देवे फिर कारून नहीं बनना। हजरात तेजी वकार, अल्लाह पैसे दे देवे अपने रिश्तेदारों ते खर्च करो, अल्लाह अकबर अल्लाह दी राह उत्ते खर्च करो। हजरात तेजी वकार, रिश्तेदारों ते खर्च करना, अल्लाह दे रस्ते अंदर खर्च करना। जदों इंज दे काम करने शुरू कर दोगे, कायनात दा रब रिज़क अंदर बरकतां पा देवेगा। बनी इसराइल दे अंदर एक बंदा है, इस बंदे दी जदों फसल नूं पानी दी लोड़ पैंदी ना, आसमाना तो बदलांदे, आसमाना तो कायनात रब बारिश बरसांदा, खालस ते स्पेशल इस बंदे दे बाग वास्ते, इस बंदे दे बाग नूं पानी मिल जांदा। किसे पुछण वाले पुछया, अल्लाह दे बंदिया मैं ना बदलां विचों तेरा नां सुणिया, सिर्फ स्पेशल तेरे वास्ते पानी आसमाना तो आया है, बकिया पासे धोपी धोपे तेरे बाग उत्ते बादल बरस रहे ने, पानी आ रहा है तेरा कमल की है। ते अल्लाह दा बंदा कहंदा है, जद मेरा बाग पक जांदा है, मेरे बाग दी फसल तैयार हो जांदी है, मैं इहदे तीन हिस्से करना वा, पहला हिस्सा मैं जो ऊपर लगा देना बाग दी तरक्की वास्ते, दूसरा हिस्सा मैं घर अपने बीवी बच्चियां वास्ते लैके चला जाना, ते तीसरा हिस्सा मैं बैंक विच जमा नहीं करांदा, तीसरा हिस्सा मैं औखे वेले सौखे वेले काम आने वास्ते नहीं रखदा, तीसरा हिस्सा मैं आसमान दे रब दे राह उत्ते खर्च कर देना, तीसरा हिस्सा मैं अल्लाह दे रस्ते उत्ते खर्च कर देना। ते अज साडे वी तीन हिस्से होंदे ने, एक दुकान वास्ते, एक घर वालियां वास्ते, ते तीसरा बैंक वास्ते। अल्लाह दा ते ना ही कोई जिहदी वजह तों असीं ज़लील ओ ख़वार हो, ते जे कोई अल्लाह वास्ते लैण वास्ते आ जाए, ओ असीं ते बिलां तों मर गए हां, महंगाई ने मार छड्या है, कख साडे कोल कोई नहीं, असीं कित्थों दईए, आप मरे पए हां। ओ यारो, हर वेले रब दा शुक्र अदा करिया करो कि अल्लाह तेरा शुक्र है, तू रात को सवाना है खवा के सवाना है, सुबह उठाना है खवा के खाना है, रिजक दा मालिक तू नहीं, रिजक दा मालिक कोई और नहीं, रिजक दा मालिक अर्शां वाला रब। अगर बंदे दे वस होंदा ना रिजक देना, उन्हें किसी नूं नहीं सी देना, आप ही खा के मर जांदा, खराब कर देंदा। अज भी इंज हो रहा है, फ्रिजां दे अंदर सालन पै, फ्रिजां अंदर गोश्त पै, फल पै, वो खराब हो जांदे ने, ए तौफीक नहीं होंदी कि नाल दे गवांढी नूं दे छड्डे, ए तौफीक नहीं होंदी कि किसे भैण भरा दे घर भेज दे, फ्रिजां विच चुक के कूड़े वाली बाल्टी अंदर सुटना गवारा है, किसे और दे मुंह अंदर पाना गवारा है, लेकिन वो मेरा मालिक है, मेरा राज़िक है, जेड़ा सानू गुनाह करदिया भी वेंदा है लेकिन फिर भी सानू खिलाई जाए। तो अर्शां वाले रब्बा तेरी अज़मत तो मैं कुर्बान जान। हजरात तज़ीवकार, जदों अल्लाह दे रस्ते अंदर माल खर्चना शुरू कर देवोगे, अल्लाह रिज़क दे अंबार लगा छड्डा, फिर कायनात दा रब रिज़क अंदर थोड़ नहीं आन देवेगा। चार बातां तो सहाबा के सामने बयान कर चुकिया वा, अल्लाह को डरना, अल्लाह ते भरोसा रखना, और अल्लाह दे जिक्र नूं टाइम देना, अल्लाह दी इबादत करना, चौथा काम अल्लाह दे रस्ते अंदर खर्च करना, ते पंजवीं गल सुनो ते सलाम है। मेरे महबूब अली सलातो सलाम ने फरमाया, सिला रहमी, जिस बंदे अंदर सिला रहमी नहीं ना, उस बंदे अंदर कख भी नहीं, भावें जिन्ना रब कोल मर्जी डरे। सिला रहमी, सिला रहमी दा माना क्या है? सिला रहमी दा माना ये नहीं कि मैं किसे नाल चंगा और वो मेरे नाल चंगा हो जाए, सिला रहमी दा माना है वे कि मेरे सहाबां नूं तप्तियां रेतां ते मक्के वाले लिटान, सिला रहमी दा माना है वे
کہ میرے خبیب نو مکے دیاں سونیاں تے لٹکا کے انگ انگ کٹ دتا گیا۔ صلہ رحمی دا نام ہے کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نو اینیاں تکلیفاں دے کے مکے چوں نکال دتا گیا، لیکن محبوب علیہ الصلوۃ والسلام جدو فاتح مکہ بن کے آئے صحابہ کہندے نے اج اٹ نال اٹ وجا چھڈاں گے، فرمایا نا لگو نہیں میرے صحابہ، اج اوہی کام کرنا ہے جڑا جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بھراواں نال کیتا سی، صلہ رحمی کرنی ہے، اج انہاں سارے نو اللہ دی رضا واسطے معاف فرما دے، اے دا نام ہے صلہ رحمی۔ تیرا رشتہ دار تیرے نال توڑے تو اودے نال جوڑ، تیرا رشتہ دار تینوں گالیاں پکے تو اودے واسطے دعاواں کر۔ او یارو میرے پیغمبر نو طائف دے میدان طائف دی وادی اندر پتھر وجے، محبوب پیغمبر لہو لہان ہو کے بے ہوش ہو کے زمین تے گر گئے، میرے پیغمبر چاندے تے انہاں دی اٹ نال اٹ وجا سکدے سن، پیغمبر اپنی زبان وچوں دو لفظ کڈ دے اجازت دیندے وادی آپس اندر مل جاندی، اے پیس کر کے رکھ دیندی انہاں لوکاں نوں، لیکن میرے پیغمبر نے صلہ رحمی دا سبق دتا ہے، محبوب پیغمبر نے انہاں واسطے دعا کیتی ہے۔ حضرات تے عظیم وقار اے دا نام ہے صلہ رحمی۔ حضرات اج اسی صلہ رحمی نوں کی سمجھ کے بیٹھ گئے ہاں کہ بس ساڈے نال کوئی ہس کے بولے گا اسی بھی اس نال ہس کے بولاں گے، ساڈے نال کوئی چنگا کرے گا اسی بھی چنگا کران گے۔ او یارو صلہ رحمی دا نام ہے، تہاڈے نال کوئی برا کرے تسی اودے نال چنگا کرو، تہاڈے کو بارے برا سوچے تسی اودے بارے چنگا سوچو، اونوں ایک وار نہیں دو مرتبہ نہیں کسے وقت تے غیرت تے شرم آئے گی حیا آئے گی کہ میرا بھرا میرے واسطے ہر ویلے چنگا سوچدا ہے، میں ہر ویلے دے بارے برا سوچنا، میرا بھائی ہر ویلے میرے زخم تے ملہم رکھدا ہے، میں ہر ویلے نوں زخم دینا وا، او کدی تے حیا آئے گا نا، لیکن جدو تو رب دے سامنے جائے گا اللہ تیرے کولوں ڈر کے صلہ رحمیاں کردا رہیا، اللہ فرمان گے جا میرے بندے اج میں تینوں جنت الفردوس دا داخلہ نصیب کیتا، نا صلہ رحمی۔ سب تو پہلے رب کولو ڈرنا، اس تو بعد دوسرے نمبر تے بھروسہ اللہ دی ذات تے رکھنا، تیسرے نمبر تے اللہ دی عبادت واسطے ٹائم نکالنا، چوتھے نمبر تے اللہ دے رستے اندر خرچ کرنا، اور پانچویں نمبر تے صلہ رحمی کرنا۔ جس بندے اندر پانچ خوبیاں موجود نے، جس بندی اندر پانچ خوبیاں موجود نے، جس بزرگ اندر پانچ خوبیاں موجود نے، انشاءاللہ میں نے کعبہ دے رب دی قسم ہے او دے رزق دے اندر کدی بے برکتی نہیں ہوئے گی، کدی او نوں فاقہ نہیں آئے گا۔ اللہ کو دعا ہے کہ الہ العالمین میرے سمیت سنساریاں نوں ان پنجہ خوبیاں نوں اپنان دی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی حاضر استغفر اللہ حدیث ولکم علی سائل مسلمین واخر دعوائی الحمدللہ رب العالمین۔